क्या तुमने कभी सोचा है कि कुछ लोग रात को सोते वक्त ऐसे आवाज क्यों करते हैं जैसे बाइक स्टार्ट हो रही हो। हाँ भाई, वही खर्र वाला साउंड। देखो सिंपल भाषा में समझो, जब हम जाग रहे होते हैं तो हमारे गले के अंदर के मसल्स टाइट रहते हैं, सब कुछ नॉर्मल चलता है। लेकिन जैसे ही हम सोते हैं पूरा बॉडी रिलैक्स मोड में चला जाता है और गले के मसल्स भी ढीले पड़ जाते हैं। अब होता क्या है, जहाँ से हवा अंदर जाती है वो रास्ता थोड़ा सा सकरा हो जाता है। अब जब हवा जबरदस्ती अंदर जाती है तो वो ढीले मसल्स को हिलाने लगती है और वही वाइब्रेशन बन जाती है खर्राटे की आवाज। मतलब ये कोई स्पेशल टैलेंट नहीं है, बस हवा प्लस ढीले मसल्स इक्वल टू रात का डीजे सिस्टम। और हाँ, अगर बहुत ज्यादा खर्राटे आते हैं तो ये हेल्थ प्रॉब्लम भी हो सकती है।